अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चने की दाल। ये हमने चने की दाल, इसको तकरीबन 1 घंटा हमने पहले भिगो दिया है पानी के अंदर। टमाटर, हरी मिर्चें, 3 से 4 हरी मिर्चें हमने पीस ली हैं, लहसुन अदरक का पेस्ट, दालचीनी, बड़ी इलायची और प्याज। पतीली के अंदर हमने पानी डालना है और इसके अंदर 1 चम्मच नमक का डाल देना है। अब हमने दाल को बॉयल होने के लिए रख देना है कि हमारी दाल जो है वो बॉयल हो जाए। इस तरह जो हम दाल बनाते हैं बहुत मज़े की बनती है। पहले दाल को बॉयल करते हैं फिर बनाते हैं। ये ऊपर वाली जिसकी झाग है ना वो हमने उतार देनी है। इसको हमने ऊपर से सारे उतार देना अच्छे से। ये उतार दिया हमने। अब ऑयल को हमने गर्म कर लेना है, प्याज डाल के इसको ब्राउन कर लेना हमने। साथ ही हमने दालचीनी और बड़ी इलायची वो डाल देनी है। ये प्याज हमारा हो गया। अब लहसुन अदरक का पेस्ट हमने वो डाल देना है। उसको डाल के हम अच्छे से भुनेंगे इसको। अब हरी मिर्चें वो डाल देनी है हमने, जो 2 से 3 हमने ली थी वो पीस ली थी वो डाल देंगे। टमाटर डाल देंगे, ये 2 टमाटर लिए थे हमने। थोड़ा सा हमने पानी शामिल करना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर वो डाल देंगे। हल्दी हमने वो डाल देनी है, 1 चम्मच छोटे वाला वो डाल देंगे। ये काली मिर्च पाउडर 1/2 चम्मच वो डाल देना हमने। नमक का 1 चम्मच वो डाल देंगे। 1 चम्मच हमने बॉयल जब किया था उसको तब डाला था नमक का। ये धनिया पाउडर वो डाल दिया। दरदरी मिर्च हमने वो डाल देनी है। इसको डाल के अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। ये हमने साबुत मिर्चें जो रखी थी वो डाल देंगे। अब साबुत ज़ीरा वो डाल दें, 1 चम्मच तकरीबन हमने वो डाल देना है। ये दाल हमारी बॉयल हो गई है। पानी हमने जो इसके अंदर था थोड़ा सा वो निकाल लिया। अब पहले हम दाल डाल देंगे। ये पानी जो बचा था हमने निकाला था इसके अंदर से वो डाल देंगे दाल के अंदर से। अब ढक्कन लगा के हमने इसको पकने देना है। ये दाल हमारी तैयार हो गई है। इस तरह बहुत मज़े की दाल बनती है। एंड में हमने हरा धनिया डाल के चूल्हे को हमने बंद कर देना है। अब मैं इसको प्लेट के अंदर निकाल रही हूँ। ये दाल हमारी तैयार हो गई है। जिस तरह मैंने बताया आप भी इसी तरह बनाइएगा और बताइए कैसी बनी है। दुआ में याद रखिएगा। शुक्रिया।